मुझे बताओ, इस नबी का जिक्र ना करूं, गली गली चरागा ना करूं, गली गली उनके तज़किरों की खुशबू ना बखेरूं, गली गली उनके नारे ना लगाऊं, उनके नाम की माला ना जपूं, उनके तज़किरों की खुशबू से मस्त ना हो जाऊं। कायनात के अंदर जितना चरागा है आमिना के लाल के कदमों का सदका है, सारी रोशनियां उनके कदमों के सदके। अगर वो ना आते तो आज अंधेरा ही होता। इकबाल से भी पूछ लिए, वो कहता हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो।